You are deriving stroke law, stroke formula. Can you derive using dimensional analysis? Define it. Okay, so yes, yes. एक क्वेश्चन दिया है तुमने किसने बच्चों ने कंप्लीट किया चलिए अभी करिए साक्षात These are the factors eta r and d. Raise them to the power. Introduce a constant here. Equating the powers of M and T on both sides. Solve these three questions and tell me what is the answer. Tell me what are the values of A, B, and C. Priya, would you answer? Stokes formula is viscous force is 6 pi eta rv. एक मिनट आप वहां जाके बैठ गए उठो एक मिनट उठो कम बैक टू योर सीट आप यहां आ जाओ थर्ड बेंच फोर्थ बेंच सिट हियर यहां से दिखेगा आपको यहां आ जाओ यहां बहुत अच्छा दिखेगा गुरसीरत लास्ट में बैठे हैं पढ़ना नहीं है ना यहाँ आ जाओ तो फिर आज पढ़ना नहीं है क्या So this is Stokes formula and Stokes law already you know that when a spherical body falls freely through a liquid it experiences a backward viscous force given by F is equal to 6 pi eta rv. So this becomes the statement of Stokes law. Have you written that? Yes. Chalo likho Stokes law statement. When a spherical object falls freely when a spherical object falls freely through a medium it experiences a backward viscous force given by F is equal to
given by F is equal to 6 pi eta RV. Given by F is equal to 6 pi eta RV. So it experiences a viscous force. What is the unit of coefficient of viscosity? Naam batao na uska. Pascal second is also called decapoise. Pascal second or decapoise is SI unit of coefficient of viscosity. ठीक है? Next is terminal velocity. So when a spherical object is falling freely through a liquid, let us mark various forces acting on it. ठीक है, कौन कौन से forces act करते हैं? एक तो इसका weight होता है downward. ठीक है, इसकी density, suppose अपनी density rho है and it is falling freely through a medium of density sigma, right? Like I gave you example of raindrops falling freely through the air. So raindrops are composed of water. Water ki density rho kitni hui? 1000 in this particular example. And they are falling through air. Air ki density kitni hai? 1.293 kg per meter cube. So jab ye fall karegi, to ek to up thrust lagega in the opposite direction. Suppose ek soda water बॉटल में एयर बबल है, वो भी इसी का एग्जांपल है. ठीक है, सोडा वाटर बॉटल में जो बबल्स होते हैं दे राइज, तो जो एयर बबल है इन अ लिक्विड वो भी ले सकते हैं हम एग्जांपल, राइट? तो एक तो अपथ्रस्ट एक्ट करती है, दूसरा हमने कहा कि विस्कस फोर्स भी एक्ट करती है. सो दीज आर वेरियस फोर्सेस एक्टिंग इन इक्विलिब्रियम. अब क्या होता है बिगिनिंग में, क्या होता है? This viscous force, you know, depends upon speed of the object. हमने अभी किया Stokes formula, F is equal to 6 pi eta RV. तो speed of ball या speed of drop के ऊपर depend करता है. अब शुरू में अभी speed कम होती है, तो viscous force कम होता है. तो weight dominate करता है, ठीक है? Weight exceed कर जाता है. That's why initially the body falls with a large speed. एकदम से कोई गिरना स्टार्ट करता है तो पहले बहुत फास्ट गिरता है. धीरे धीरे क्या होता है, एज द स्पीड इंक्रीजेस विस्कस फोर्स आल्सो गोज ऑन इंक्रीजिंग. अब विस्कस फोर्स इंक्रीज होने से ये वेट काउंटर बैलेंस होना स्टार्ट हो जाता है, तो उसकी स्पीड थोड़ी कम होनी स्टार्ट हो जाती है. आफ्टर सम टाइम व्हाट हैपेंस, द अब टोटल अपवर्ड फोर्स बैलेंसेस द टोटल डाउनवर्ड वेट. कुछ देर बाद ये फोर्सेस अपवर्ड डाउनवर्ड बैलेंस होने स्टार्ट हो जाते हैं. उससे क्या होता है, नेट फोर्स ऑन द ड्रॉप बिकम जीरो एंड इट स्टार्ट्स फॉलिंग विद अ कांस्टेंट वेलोसिटी. दैट कांस्टेंट वेलोसिटी इज कॉल्ड टर्मिनल वेलोसिटी. ठीक है, उसको हम कहते हैं टर्मिनल वेलोसिटी. इज दैट क्लियर? ठीक है, समझ में आ गया कॉन्सेप्ट आपको? तो सबसे पहले सिचुएशन क्या थी, व्हेन द बॉडी स्टार्ट्स फॉलिंग इट फॉल्स विद अ लार्ज स्पीड, इट फॉल्स वेरी फास्ट. धीरे धीरे उसकी स्पीड कम होनी शुरू हो जाती है. आफ्टर सम टाइम इट एक्वायर्स अ कांस्टेंट वेलोसिटी. दैट कांस्टेंट वेलोसिटी व्हेन द नेट फोर्स ऑन इट बिकम जीरो, दैट इज कॉल्ड टर्मिनल वेलोसिटी. गॉट इट नाउ? ऊपर कैसे आ जाती? रेन ड्रॉप एक बार गिरी तो गिर गई, ऊपर कहाँ आई? रेन ड्रॉप जैसे रेन ड्रॉप है, वो गिर रही है, पहले फास्ट होती है बाद में थोड़ी कांस्टेंट वेलोसिटी से गिरती. लिखिए अब टर्मिनल वेलोसिटी की डेफिनेशन, लिखो, राइट डाउन. इट इज द कांस्टेंट वेलोसिटी, इट इज द कांस्टेंट वेलोसिटी विद विच, कांस्टेंट वेलोसिटी विद विच a spherical object falls freely through a medium after the net force on it becomes zero.
आफ्टर द नेट फोर्स ऑन इट बिकम जीरो. तो ये स्टोक्स लॉ की ही कंटिन्यूएशन समझ लो आप. आफ्टर द नेट फोर्स ऑन इट बिकम्स जीरो, स्टोक्स लॉ की ही कंटिन्यूएशन आगे. मतलब वहां से हमने शुरू किया कि वेलोसिटी पे डिपेंड करते, कुछ देर बाद वेलोसिटी कांस्टेंट हो जाती, तो वो जो वेलोसिटी है जिससे वो बॉडी फॉल कर रही है दैट इज कॉल्ड टर्मिनल वेलोसिटी. सो लेट अस राइट हियर इन इक्विलिब्रियम. इन इक्विलिब्रियम वेट इज इक्वल टू अपथ्रस्ट प्लस विस्कस फोर्स. अब वेट किसके इक्वल होता है? वेट जो है mg लिखोगे आप, राइट? और मैं रफ में कर रही हूं पहले. w इज इक्वल टू mg. मास को लिखोगे वॉल्यूम इनटू डेंसिटी. वॉल्यूम ऑफ स्फेरिकल ड्रॉप ऑफ रेडियस r 4/3πr³ρg. तो ये मैं लिख रही हूं अब वेट को, ठीक है? 4/3πr³ρg. अब अपथ्रस्ट क्या होता है? अकॉर्डिंग टू आर्किमिडीज प्रिंसिपल अपथ्रस्ट इज इक्वल टू वेट ऑफ लिक्विड डिस्प्लेस्ड बाय द ऑब्जेक्ट. तो कितना मीडियम डिस्प्लेस किया उसने, अब डेंसिटी आएगी मीडियम की, पर वॉल्यूम तो उसका अपना ही आएगा ना. तो अपथ्रस्ट इज इक्वल टू वेट ऑफ लिक्विड डिस्प्लेस के अकॉर्डिंग अपथ्रस्ट आएगा 4/3πr³σg. बस डेंसिटी लिक्विड की आ जाएगी, वॉल्यूम उसका बॉडी का अपना ही आएगा क्योंकि उसके वॉल्यूम के इक्वल डिस्प्लेस होता है, ठीक है? तो अपथ्रस्ट इज 4/3πr³σg. ये पॉइंट क्लियर है? अब विस्कस फोर्स तो है ही है 6πηrV. 6πηrV दैट इज विस्कस फोर्स. सो 6πηrV, बस वी बाहर निकालना है आपने. 4/3πr³ कॉमन, रो माइनस सिग्मा जी. देखो ये स्टेप क्लियर है? आपने वो सिग्मा वाली टर्म उधर ले गए, तो 4/3πr³ एंड जी इज कॉमन. तो यहां से v निकालना अपने, बाकी डिनोमिनेटर में चला गया. अब देखो क्या क्या कैंसल होगा. पाई कैंसल, एक आर कैंसल, 2, 3 आर, ये हो गया. तो आपका फाइनली टर्मिनल वेलोसिटी आई 2/9r² रो माइनस सिग्मा जी बाय ईटा. सो दैट इज 2/9r² रो माइनस सिग्मा जी बाय ईटा. लर्न दिस फॉर्म बिकॉज इन न्यूमेरिकल्स डायरेक्टली वी विल बी यूजिंग दिस फॉर्म. हाँ यही वी वाला ही है, बस दूसरा कौन सा? एक ही यही वाला. So V is 2/9r² rho minus sigma G upon eta. So these are the factors side by side. You can see on which terminal velocity depends. Okay, there are three sub cases. Sub case one. If density of body is more than density of medium, for example, raindrop falling through the air, इस केस में वैलिड है. तो raindrop जो वॉटर है उसकी डेंसिटी है 1000, it is falling through air. Of density 1.293
केजी पर मीटर क्यूब. तो यहाँ पे रो इज मच ग्रेटर देन सिग्मा, रो इज मच ग्रेटर देन सिग्मा, सो दिस डिफरेंस इज पॉजिटिव, दिस डिफरेंस इज पॉजिटिव हियर, सो दैट्स व्हाई टर्मिनल वेलोसिटी इज आल्सो पॉजिटिव. सो बाय डिफॉल्ट पॉजिटिव मतलब टर्मिनल वेलोसिटी, द ऑब्जेक्ट विल बी फॉलिंग इन द डाउनवर्ड डायरेक्शन. सो यस, रेन ड्रॉप्स फॉल वर्टिकली डाउनवर्ड्स ओनली बिकॉज देयर टर्मिनल वेलोसिटी इज पॉजिटिव. तो अगर ये क्वेश्चन पूछा जाए कि एक ऑब्जेक्ट को आपने फ्रीली फॉल कराया, नीचे क्यों गई, ऊपर क्यों नहीं गई, तो इसका रीजन आप ये दे सकते हो डेंसिटी डिफरेंस के बेसिस पे कि इट इज हैविंग पॉजिटिव टर्मिनल वेलोसिटी, दैट इज द रीजन. ठीक है, सो व्हाई डू द रेन ड्रॉप्स फॉल वर्टिकली डाउनवर्ड, दिस इज द आंसर. ओके फाइन, सो इफ दिस डिफरेंस इज पॉजिटिव टर्मिनल वेलोसिटी विल बी पॉजिटिव. एक और क्वेश्चन बनता है यहां पे, व्हाई डू द बिगर रेन ड्रॉप्स फॉल फास्टर देन द स्मॉलर वंस, बताओ कहां से पता चलेगा. हाँ, क्योंकि ये देखो आर स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, टर्मिनल वेलोसिटी इज आल्सो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू स्क्वायर ऑफ रेडियस ऑफ द ड्रॉप, स्क्वायर ऑफ साइज ऑफ द ड्रॉप. तो बिगर रेन ड्रॉप्स दे विल हैव ग्रेटर टर्मिनल वेलोसिटी. तो आप यहां पे लिखोगे सिंस वी इज प्रोपोर्शनल टू आर स्क्वायर, so bigger raindrops they fall faster because they are having greater terminal velocity, so that's why bigger raindrops fall faster than the smaller ones. mask kidhar hai sabke, mask lagao aap bhi. ye dekho harsh noor always sits like this. okay, क्लियर है ये दोनों कंसेप्चुअल. अब देखो इस यूनिट में इतने कंसेप्ट इकट्ठे हो जाएंगे, बाद में फिर जब आप सोचोगे इस क्वेश्चन के बिहाइंड क्या कॉन्सेप्ट है तो फिर आपको माइंड में रखना पड़ेगा. ठीक है, ये टर्मिनल वेलोसिटी का था, ये विस्कोसिटी का था, ठीक है, ये उसका है, कोहेसिव फोर्स का है, लाइक दिस. तो ये माइंड में कॉन्सेप्ट बिठाते जाइए. सेकेंड केस, सेकेंड सब केस, इफ द डेंसिटी डिफरेंस इज नेगेटिव, किस केस में होगा. If density rho is less than sigma, नहीं, किस एग्जाम्पल में होगा ये. जैसे मैंने आपको बताया था बबल्स, एयर बबल्स इन सोडा वॉटर बॉटल. ठीक है, सो इसका क्वेश्चन ये बनेगा, वाई डू द बबल्स राइज इन सोडा वॉटर. सोडा वाटर की बॉटल में बबल्स ऊपर को राइज कर रहे हैं जबकि हर चीज नीचे जाती है, रेन ड्रॉप्स नीचे जाती है, तो बबल्स क्यों ऊपर राइज करते हैं, देखते हैं, लेट अस सी. तो एयर बबल्स है, अब डेंसिटी एयर की है 1.293, अब रो आपका 1. समथिंग है. ये वाटर सोडा वाटर में से गिर रहे हैं, सोडा वाटर मतलब अब वाटर की डेंसिटी लेट इट बी 1000. सो इन दिस केस रो इज लेस देन सिग्मा, यहां पे ये वैलिड हो रहा है. दिस डिफरेंस इज नेगेटिव, टर्मिनल वेलोसिटी इज आल्सो नेगेटिव. तो बाय डिफॉल्ट आई टोल्ड यू पॉजिटिव का मतलब था डाउनवर्ड डायरेक्शन, तो नेगेटिव टर्मिनल वेलोसिटी का मतलब अपवर्ड डायरेक्शन. सो द ऑब्जेक्ट विल मूव इन द अपवर्ड डायरेक्शन, सो दैट्स व्हाई द बबल्स इन सोडा वाटर बॉटल दे राइज. सो व्हाई डू द बबल्स राइज इन सोडा वाटर, बिकॉज दे हैव नेगेटिव टर्मिनल वेलोसिटी, बिकॉज दिस डिफरेंस ऑफ डेंसिटीज इज नेगेटिव इन दिस केस. इज दैट फाइन. दो ही केस हैं, थर्ड तो होगा ही नहीं, डेंसिटी इक्वल होगी वो तो एक ही चीज होगी ना. चलिए टर्मिनल वेलोसिटी हो गया, वो फिर हम किसकी बात कर रहे हैं, वो तो चीज ही एक ही होगी ना जिसकी डेंसिटी सेम है, वो तो एक ही चीज है. वाटर वाटर में मतलब क्या, वो तो वैलिड ही नहीं है, केस ही नहीं वैलिड है ना यहाँ पे. ओके, नेक्स्ट है टाइप्स ऑफ फ्लो ऑफ अ लिक्विड. टाइप्स ऑफ फ्लो ऑफ अ लिक्विड, किस टाइप के फ्लोज होते हैं. मेनली वी कैन कैटेगराइज इन टू क्लासेस. फर्स्ट इज ऑर्डरली फ्लो,
and disorderly flow, irregular. ऑर्डरली में आते हैं आपके स्ट्रीम लाइन एंड लेमिनर फ्लो. डिसऑर्डरली में आता है टर्बुलेंट फ्लो. हाँ जी नहीं, थर्ड नहीं वैलिड है उसकी. डेंसिटी सेम, वो तो चीज ही एक होगी ना. Types of flow, mainly we have two types, orderly and disorderly flow. Orderly मतलब streamline, जैसे streamline के ही group का combination को laminar बोल देते हैं. Laminar जो है वो बहुत सारी streamlines के bundle को बोलते हैं, है एक ही चीज. चलिए streamlined flow क्या होता है. First of all we have streamlined flow of liquid. Suppose आप tap open करते हो, ठीक है, इस तरह से टैप ओपन करते हो कि वॉटर फॉल्स ड्रॉप बाय ड्रॉप, एक एक ड्रॉप फॉल करे. ठीक है, आप तीन पार्टिकल्स को नोटिस करो, ए बी सी, तीन पार्टिकल्स ले लो या तीन पॉइंट ले लो. आप देखोगे कि हर पार्टिकल उन तीन पॉइंट पे सेम डायरेक्शन में सेम वेलोसिटी से फॉल कर रहे, एंड एवरी पार्टिकल इज फॉलोइंग द पाथ ऑफ प्रीसीडिंग पार्टिकल विद द सेम वेलोसिटी इन द सेम डायरेक्शन. तो जब ऐसा फ्लो है कि हर पार्टिकल अपने अगले पार्टिकल को फॉलो कर रहा है, ठीक है, एकदम उसके पीछे पीछे चल रहा है उसी डायरेक्शन में उसी वेलोसिटी, तो उस फ्लो को हम बोलेंगे बिल्कुल ऑर्डरली फ्लो है वो, स्ट्रीमलाइंड फ्लो. ठीक है, और जिस लिक्विड का स्ट्रीमलाइंड फ्लो होता है उसको आइडियल लिक्विड भी मानते हैं. दैट लिक्विड इज ऑल्सो कॉल्ड, नॉट ओनली दिस इज द सोल कैरेक्टरिस्टिक, और भी होती है, बट दिस इज ऑल्सो वन ऑफ द कंडीशन कि एक फ्लूइड को, एक लिक्विड को आइडियल होने के लिए फ्लो कम से कम उसका स्ट्रीमलाइन होना चाहिए, राइट. तो सपोज वी हैव अ पाइप, उसमें हम तीन पॉइंट्स ले लेते हैं. तो ये जो फर्स्ट पार्टिकल है, अगर हर पार्टिकल ए को क्रॉस कर रहा है विद वेलोसिटी वी वन, B को क्रॉस कर रहा है विद वेलोसिटी v2 और C को क्रॉस कर रहा है विद वेलोसिटी v3 ऑलवेज, ठीक है. तो अगर हर पार्टिकल इन तीन पॉइंट्स को इसी वेलोसिटी से इसी डायरेक्शन में फॉलो कर रहा है, अपने प्रीसीडिंग पार्टिकल के पाथ को फॉलो कर रहा है, देन द फ्लो ऑफ द लिक्विड इज कॉल्ड स्ट्रीम लाइन फ्लो. यू अंडरस्टूड माई पॉइंट, ठीक है. तो when we open the tap in such a way that the water comes out, या water falls drop by drop, that flow is streamlined flow. तो लिखिए definition streamlined flow की. It's a flow when every particle of the liquid, every particle of the liquid follows the path of preceding particle. Preceding means जो इससे पहले गया था. Follows the path of preceding particle with the same velocity and in the same direction. With the same velocity in the same direction at every point of its journey. With the same velocity and in the same direction at every point of its journey, then it is called streamlined flow. Then it is called streamlined flow. ओके फाइन, तो ये हो गया स्ट्रीमलाइन फ्लो. नेक्स्ट है लेमिनार फ्लो. इट्स अ बंडल ऑफ स्ट्रीमलाइंस, ठीक है, आप कह सकते हो इट्स अ ग्रुप ऑफ स्ट्रीमलाइंस और अ बंडल ऑफ स्ट्रीमलाइन, ठीक है. व्हेन द लिक्विड फ्लोज इन द फॉर्म ऑफ लेयर्स, आप कह सकते हो लेमिनार फ्लो मींस
when the liquid flows in the form of layers, with each layer a streamline in itself. हर लेयर अपने आप में एक स्ट्रीम लाइन होगी. एक स्ट्रीम लाइन में वेलोसिटी पार्टिकल्स की डिफरेंट होगी फ्रॉम द वेलोसिटी ऑफ पार्टिकल्स इन द अदर स्ट्रीम लाइन, बट विद इन अ स्ट्रीम लाइन पार्टिकल्स की वेलोसिटी बिल्कुल एक जैसी होगी. गॉट माई पॉइंट? सपोज कर लो कि हनी लेते हो आप, हनी, ठीक है, आप उसकी बॉटल को ऐसे टिल्ट कर देते हो, तो जब हनी बाहर निकलता है तो ऐसे निकलता है, ठीक है, वो मिल्क की तरह गिर नहीं जाता पूरा का पूरा ऐसे, वो ये वाली लेयर होती है उसमें, ये वाली लेयर होती है, ये वाली होती है, ठीक है, ये पीछे पीछे चलती है थोड़ी, साइड वाली लेयर ये बाद में, पहले सेंट्रल लेयर आगे आती है, देखते हो ना. तो व्हाट इज लेमिनर फ्लो? इट्स अ ग्रुप, यू कैन से लिक्विड फ्लोज इन द फॉर्म ऑफ लेयर्स. लिखो लेमिनर फ्लो. इट इज एन ऑर्डरली फ्लो. सबसे पहले आप ये बताइए, it is an orderly flow in which, it is an orderly flow in which the liquid flows in the form of layers, the liquid flows in the form of layers with each layer, with each layer a streamline in itself, with each layer a streamline in itself. तो ये जैसे कि फ्लो हनी लिख लो आप, ठीक है, तो इसमें जो सेंट्रल लेयर है उसमें पार्टिकल्स की वेलोसिटी विल बी डिफरेंट फ्रॉम द वेलोसिटी ऑफ पार्टिकल्स इन द अदर स्ट्रीम लाइन. सबकी अपनी अपनी अलग अलग वेलोसिटीज होंगी, पर विद इन अ स्ट्रीम लाइन तो आपको पता ही है कि हर पार्टिकल अपने प्रिसीडिंग पार्टिकल की वेलोसिटी को फॉलो कर रहा हूं, बिल्कुल, ठीक है. सो ये भी लेमिनर फ्लो इज ऑल्सो ऑर्डरली फ्लो. After that, turbulent flow. Third is, बिल्कुल irregular flow है ये, turbulent flow. अब आप क्या करते हो, tap को wide open कर देते हो, पूरी tap खोल देते हो, क्या होता है, कोई order नहीं रहता, liquid का flow बिल्कुल disorderly हो जाता है. That flow is called turbulent flow. So that shows turbulence.